Hello students, आज का फ्रेज है A bee in one's bonnet जिसका मतलब है To be obsessed with something यानि कि किसी चीज के परती जुनू नहीं होना चलिए इसका sentence में परियोग देखते हैं He always has a bee in his bonnet about safety यानि कि वैसरक्षा को लेकर हमेशा व्याकुल रहता है आप हमसे Facebook, Instagram और YouTube के माध्यम से जुड़ सकते हैं कल मिलते हैं एक नए फ्रेज के साथ